हमारे जलंधर में डॉग शो हो रहा है। जलंधर यूनिवर्सिटी में बहुत अच्छा डॉग शो हो रहे हैं। ग्राउंड में एंटर हो गए हैं। बारिश के कारण ये शेड के नीचे डॉग शो होने जा रहा है। बहुत अच्छे डॉग आए हुए हैं बाहर से भी, साउथ से, जैसे दिल्ली से डॉग आते हैं। और